नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल, क्रिएटिव राहुल चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ Honor 9 Lite का और 10,999 रुपए में मेरे को ये मोबाइल मिल गया। तो चलिए देखते हैं इस मोबाइल में रखा क्या है। दोस्तों इस मोबाइल पे आपको मिल जाता है बैक साइड में भी डबल कैमरा और फ्रंट साइड में भी डबल कैमरा। आखिर क्यों आपको ये मोबाइल लेना है और क्या क्या इस मोबाइल में रखा है और सब कुछ हम लोग आज इस वीडियो में देखेंगे। पहले कर लेते हैं अनबॉक्सिंग और आखिर में हम लोग करेंगे इस मोबाइल का कैमरा टेस्टिंग, वीडियो टेस्टिंग और क्या क्या फीचर इस मोबाइल में आपको एक्स्ट्रा मिल जाता है उसके बारे में। तो चलिए देखते हैं मोबाइल अनबॉक्सिंग करके। तो दोस्तों ये रहा हमारा Honor 9 Lite। जो वर्जन मैंने यहाँ लिया हूँ वो वर्जन है 3 GB वाला वर्जन और ये 32 GB मेमोरी के साथ आता है और मेरे को ये 10,999 रुपए पड़ा। बहुत ही अच्छा ब्लू कलर का पैकेजिंग के साथ आता है ये। चलिए मेरा स्पेशल टूल से इसको अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ एक बार। साइड में 2 सील दिया हुआ है, इसको भी कट लेता हूँ और चलिए फ़ोन को एक बार निकाल लेता हूँ, देखता हूँ फ़ोन अंदर में क्या दिया हुआ है। दोस्तों ये रहा हमारा फ़ोन और फ़ोन को अगर आप ध्यान दें एक प्लास्टिक रैपर से ये रैप किया हुआ है। चलिए प्लास्टिक रैपर से इसको निकाल लेता हूँ और फ़ोन यहाँ पे हम लोग को मिल जाता है ब्लू कलर में। पीछे की तरफ ग्लास फिनिश दिया हुआ है, 18:9 रेशियो वाला फ़ोन है। फ़ोन को रखते हैं साइड में और देखते हैं बॉक्स के साथ और क्या क्या हम लोग को मिल जाता है। बॉक्स के साथ हम लोग को मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल और साथ ही में हम लोग को मिल जाता है क्विक स्टार्ट गाइड और वारंटी कार्ड। साथ ही में हम लोग को मिल जाता है एक गार्ड मोबाइल को प्रोटेक्ट करने के लिए, लेकिन बेसिक सा गार्ड है, और USB केबल और यहाँ पे चार्जर मिल जाता है। जो चार्जर है 5 वोल्ट 2 मिली एम्पियर का और ये फास्ट चार्जिंग करने के लिए बना हुआ है। तो देखिए ये रहा अपना फ़ोन बेसिक सा फ़ोन तो मैं बोलूँगा नहीं, बहुत ही प्रीमियम लुक है इसमें। तो 2 कैमरा दिया हुआ है और पीछे की तरफ अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पे भी 2 कैमरा आप लोग को मिल जाता है। चलिए पीछे का जो रैपर है उसको निकाल लेता हूँ। बहुत ही सेक्सी लुक है यहाँ पे Honor से और सामने की तरफ आपको कोई स्टिकर लगा हुआ प्रोटेक्शन में नहीं दिखता है। तो दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले दिया है IPS LCD 16mm कलर वाला और साइज का बात करें तो 5.65 इंची का साइज है और रेजुलेशन इसमें दिया हुआ है 18:9 रेशियो है और 1080x2160 पिक्सल डेंसिटी है। मल्टी टच इस पे कर सकते हैं और एंड्रॉइड वर्जन इस पे ऑडियो दिया हुआ है Android 8। चिपसेट इसमें लगा हुआ है ही सिलिकॉन Kirin 659। ऑक्टा कोर प्रोसेसर इसमें दिया हुआ है और GPU है Mali T830 MP2। इंटरनल मेमोरी इस पे मिल जाता है मेरे को 3 GB रैम और 32 GB रोम के साथ। इसका फ्रंट कैमरा हम लोग को मिल जाता है 2 13 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का और बैक कैमरा हम लोग को मिल जाता है 13 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का। पीछे की तरफ ध्यान दें तो यहाँ पे मिल जाता है आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर, 2 कैमरा, यहाँ पे LED फ्लैश मिल जाता है और नीचे की तरफ अगर देखें तो यहाँ पे मिल जाता है आप हेडफोन जैक, चार्जिंग के स्लॉट, स्पीकर और माइक्रोफोन। ऊपर की तरफ बात करें तो यहाँ पे कुछ नहीं दिया है। साइड में आपको मिल जाता है सिम ट्रे और इस साइड में आपको मिल जाता है पावर ऑफ ऑन बटन और वॉल्यूम अप डाउन की। तो चलिए पहली बार इस फोन को एक बार बूट अप कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे फ़ोन हो गया है बूटअप और बेसिक सा जैसा रहता है सब एंड्रॉयड में वैसे ही है। ऊपर से स्लाइड करने पे आपको मिल जाता है सेटिंग वगैरह और नॉर्मल सा फ़ोन है। चलिए दोस्तों फ़ोन का वीडियो क्वालिटी एक बार हम लोग देख लेते हैं अपना ही चैनल का वीडियो यूट्यूब में प्ले करके बाद में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं क्रिएटिव राहुल, या रोज कुछ नया सीखने को। और इसके बाद चलते हैं हम लोग इसके कैमरा टेस्टिंग में। इंडोर में कुछ पिक्चर वीडियो लूँगा और आउटडोर में भी कुछ पिक्चर और वीडियो लूँगा, उससे आपको समझ में आ जाएगा ये फ़ोन का कैमरा क्या काम करके आपको देता है 11,000 रुपये में। दोस्तों यहाँ पे मैं फ्रंट कैमरे से 2 पिक्चर लिया था। तो दोस्तों यहाँ पे मैं पहला पिक्चर लिया हूँ विदाउट बोके इफेक्ट और दूसरा पिक्चर लिया हूँ बोके इफेक्ट के साथ में। तो यहाँ पे अंतर आपको समझ में आ रहा है। बहुत ही अच्छा फ्रंट कैमरा यहाँ पे डबल कैमरे के साथ आपको मिल जाता है। और बैक कैमरे पे ध्यान दीजिए तो यहाँ पे जो पहला पिक्चर है वो है विदाउट बोके इफेक्ट और दूसरा पिक्चर है बोके इफेक्ट के साथ। बहुत ही अच्छा बैक कैमरा भी है। सेम कैमरा यहाँ पे लगभग आपको मिल जाता है, फ्रंट कैमरा हो बैक कैमरा पिक्चर लेने के लिए। चलिए वीडियो क्वालिटी एक बार टेस्ट कर लेते हैं।
तो दोस्तों ये वीडियो शूट हो रहा है हॉनर के फ्रंट कैमरे से और अभी लाइटिंग कंडीशन आपको जैसे कि पता नहीं है तो मैं बता देता हूँ। यहाँ पे एक ट्यूबलाइट लगा हुआ है और उसी का लाइट से मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो आपको पता चल रहा होगा फ्रंट कैमरा नाइट में कैसा है हॉनर का। तो चलिए बैक कैमरा भी चलते हैं और नाइट में ही देख लेते हैं बैक कैमरा कैसा वीडियो बना के देता है। तो दोस्तों ये वीडियो शूट हो रहा है हॉनर के बैक कैमरे से, वही नाइट में। तो देखिए वीडियो क्वालिटी कैसा है, आपको बैक कैमरे का वीडियो कैसा समझ में आ रहा है। तो चलिए चलते हैं डे लाइट में और आउटसाइड में देखते हैं कैसा वीडियो कैमरा फ्रंट का और बैक का मिल पाता है। दोस्तों हॉनर 9 लाइट का ये फ्रंट कैमरा है और फ्रंट कैमरे से कितना सुंदर वीडियो आपको मिल जाता है, उसका सैंपल है ये। तो आपको पता चल गया होगा फ्रंट कैमरे से कितना अच्छा वीडियो ये ले पाता है। चलिए बैक कैमरे पे चलते हैं और वहाँ पे देखते हैं बैक कैमरे से कैसे वीडियो ये लेता है। तो दोस्तों ये मोबाइल की तरह मैं बहुत सारा मोबाइल का रिव्यू करता हूं मेरे चैनल क्रिएटिव राहुल में। तो नीचे का लाल बटन दबा के क्रिएटिव राहुल चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मिलते हैं दोस्तों ऐसे कोई नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।